हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारा रेसिपी है अदरक का काढ़ा। सर्दी और जुकाम से बचने के लिए इस काढ़े को हफ्ते में 2-3 बार पीना चाहिए। बारिश का मौसम में और सर्दी का मौसम में जरूर पीना चाहिए। और इस काढ़े से वजन भी कम होते हैं और खाना भी अच्छा से पचता है। ये काढ़ा बनाने के लिए 1 कप पानी में एक अदरक को बारीक काट कर डालेगा और 1 चम्मच साजीरा डालकर फुल गैस पे 15 मिनट उबलने देगा। बीच बीच में मिक्स करते रहेगा। पंद्रह मिनट के बाद हमारा काढ़ा बनके तैयार है। गैस बंद करके काढ़े को गिलास में डालकर पी सकते। इसे हमें थोड़ा गर्म ही पीना है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगला वीडियो में फिर मिलते।